संगम की सुंदरता पर रखचे चले आए कुछ ज्यादा प्रवासी पक्षी। संगम तट पर तंबुओं की नगरी सजने में अभी देर है, लेकिन हर साल मेले से पहले हजारों किमी दूर से उड़कर आने वाले प्रवासी पिंजरों का बहुत बड़ा झुंड संगम पहुंच चुका है। संगम पर आने वाले तीर्थयात्रियों और सैलानियों को ये पक्षी लुभाने लगे हैं। इस बार पक्षियों की तादाद भी कुछ ज्यादा दिख रही है, ऐसा घाटियों का कहना है। किला घाट से संगम तक में ही तकरीबन 10,000 पक्षियों के आ पहुँचने का अनुमान है। घाटियों का मानना है कि ठंड बढ़ने के साथ पक्षियों की संख्या अभी और भी बढ़ जाएगी। ऐसे में 50 दिन बाद सजने वाली तंबुओं की नगरी में ये प्रवासी पक्षी लोग माघ मेले में देश विदेश के श्रद्धालु त्रिवेणी में पुण्य की डुबकी लगाने आएंगे। स्नानार्थियों के आने से पहले ही गुलाबी ठंड शुरू होने के साथ ही 7 समंदर पार से प्रवासी पक्षियों का दल संगम पहुँचने है। बेजुबान मेहमानों के स्वागत के लिए गंगा यमुना की लहरें भी तैयार हैं। सुबह उगते सूर्य की चमकीली किरणें जिस तरह संगम के जल के साथ मिलकर इंद्रधनुषी छटा बिखेरती है, उसी तरह प्रवासी मेहमान संगम की शोभा बढ़ाते दिख रहे हैं। पंगरदों के कलरव से संगम गुलजार श्रद्धालुओं से भरी नावों के इर्द गिर्द आहार के लिए अटखेलियां करते साइबेरियन पक्षी बरबस ही लोगों का मन मोह ले रहे हैं। हजारों किमी का सफर तय करके साइबेरिया से अफगानिस्तान, मध्य एशिया होते हुए संगम आए ये पक्षी बिल्कुल प्रवासी नहीं लग रहे। धारा में उनकी अटखेलियां देखकर ऐसा लगता है कि मानो संगम की लहरें ही उनका बसेरा है। हालांकि श्रद्धालु उन्हें मेहमान पक्षी मानकर उनका स्वागत लाए बेसन से बने सेव और पापड़ी से कर रहे हैं। पक्षी भी यह आहार बड़े चाव से खाते दिख रहे। लोग उनकी खूबसूरती के साथ खुद को भी कैमरे में कैद करते नजर आ रहे हैं। बर्फबारी के कारण साइबेरिया से अपना आशियाना छोड़कर आए प्रवासी मेहमान मार्च के बाद अपने गंतव्य को लौट जाते हैं। यहाँ से आते हैं प्रवासी पक्षी। संगम में अधिकांश प्रवासी पक्षी लेह, लद्दाख, साइबेरिया, मंगोलिया, तिब्बत और राजस्थान से आए हैं। इसमें ब्राउन हेडेड गल, भूरा सिर ढूमरा और ब्लैक हेडेड गल, काला सिर ढूमरा, जल कुकरी, रिवर ट्रेन, पंचौरा, इंडियन स्कीमर आदि पिंजरे हैं। इसमें पंचौरा प्रजाति इंडियन स्कीमर संगम में प्रजनन भी करते हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि साइबेरियन पक्षियों का शरीर गर्म वातावरण के अनुकूल है और साइबेरिया में ठंड के मौसम में उनका जीना नामुमकिन हो जाता है। इसलिए दूर देश से ये पक्षी जीवन रक्षा के लिए संगम आते हैं। प्रवासी पक्षियों से मिलता है रोजगार। संगम में साइबेरियन पक्षियों के आने से काफी लोगों को रोजगार भी मिलता है। लोग पिंजरों का दाना बेचकर परिवार चलाते हैं। माघ मेले के समय धान का लावा, बेसन का सेव, लाई आदि आहार लोग घाट के किनारे और नाव पर बैठकर श्रद्धालुओं को बेचते हैं।